गाइस, आज के इस वीडियो में हम जॉन डीरे ट्रैक्टर का रिमोट कंट्रोलर बनाने वाले हैं। चलिए इसकी मेकिंग वीडियो स्टार्ट करते हैं।
स्लो स्पीड है। इसको नीचे करने पर ये फर्स्ट गियर पर चलेगा, फिर ये सेकंड गियर पर चलेगा। इसमें बहुत स्पीड रहेगा। चलिए इसकी टेस्टिंग करते हैं। यहाँ हमने ट्रैक्टर में वायर लगाया है,